हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विवेक और आप देख रहे हैं विकीटेक। आज हम Realme X7 के रिटेल बॉक्स का अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं जब तक ये बॉक्स खोल रहा हूँ तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और जो साथ ही में बेल आइकॉन है उसे प्रेस करें और ऑल पर सेट कर दीजिए। हमने मंगाया है, ये वर्जन है 6 GB और 128 GB का वर्जन है। इस बार रियलमी का बॉक्स लंबा दिया गया है, वन प्लस के जैसे। साइड में लिखा गया है नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड और साइड में 5G की ब्रांडिंग और नीचे रियलमी पीले अक्षर में लिखा गया है। और पीछे की साइड में कुछ मोबाइल के हाइलाइट्स लिखे गए हैं। डायमेंसिटी 800U 5G प्रोसेसर, 50 वाट सुपर डार्ट चार्ज और सुपर एमोलेड 6.4 इंच 64 AI ट्रिपल कैमरा। और ये इसका कलर स्पेस सिल्वर है। और ये 6 GB 128 GB वेरिएंट हमने मंगाया है। तो चलते हैं डब्बा खोल के देखते हैं। ओपन करते ही अनकवर द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पीड का एनवलप रखा है। इसके अंदर कुछ मैनुअल्स, कंपनी के मैनुअल्स दिए गए हैं। मुझे लगा कवर रखा हुआ ऊपर, पर लेकिन नहीं। उसके बाद आता है फ़ोन। बहुत अच्छा दिख रहा है। तो इसे साइड में रख कर देखते हैं अंदर क्या क्या है। एक कवर दिया गया है ब्लैक शेड में, मीडियम क्वालिटी का कवर है। इसे साइड में रख के देखते हैं। चार्जर ब्रिक सुपर डार्ट। फ़ोन तो सपोर्ट करता है 50 वाट का, लेकिन बॉक्स में दिया गया है 65 वाट का चार्जर। और इसमें टाइप ए टू टाइप सी चार्जिंग केबल दी गई है। और इसमें सिम इजेक्टर पिन और इसमें 3.5 mm के जैक का अडेप्टर दिया गया है। मतलब फ़ोन में 3.5 mm का कनेक्टर नहीं है। देना चाहिए मिड रेंज में कंपनियों ने। इसका रैपर हटा के देखते हैं। वाह, एकदम मस्त। 3 कैमरा दिए गए इसमें। रियलमी की ब्रांडिंग, पावर बटन, सेकेंडरी माइक, नॉइस कैंसिलेशन, वॉल्यूम रॉकर्स, सिम इजेक्ट, सिम ट्रे, टाइप सी और स्पीकर ग्रिल। और साइड में फ्रंट कैमरा जो कि पंच होल की डिज़ाइन में आता है। और अब पावर ऑन करके देखते हैं। और ये इसका बैक पॉलीकार्बोनेट से बना है, लेकिन इस पे कोई भी फिंगरप्रिंट स्मजेस नहीं पड़ते क्योंकि ये मैट फिनिश के साथ आता है। तो चलिए सेटअप पूरा करके मिलते हैं। और ये स्मार्टफोन आउट ऑफ द बॉक्स एंड्रॉयड 10 के साथ और रियलमी UI 1 पॉइंट के साथ आता है। अभी सब फोन
एंड्रॉयड 11 के साथ आने चाहिए, लेकिन रियलमी ने प्रॉमिस किया है जल्दी ही इसे एंड्रॉयड 11 का अपडेट मिलेगा। इसके फ़ोटो सैंपल और वीडियो सैंपल भी आगे मैं डाल दूंगा। अभी फर्स्ट लुक में पिक्चर क्वालिटी एकदम अच्छी आ रही है डिटेल्स के साथ। और एक बात बताना भूल ही गया, इसमें मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट के लिए जगह नहीं है। ये सिर्फ 2 नैनो सिम्स को सपोर्ट करता है और इसको रबर कोटिंग दी गई फ्लैश प्रूफ रखने के लिए। इसके बाद हम करने वाले हैं फिंगरप्रिंट टेस्ट। देखेंगे कितने फास्ट खुलता है फिंगरप्रिंट और रजिस्टर कितने तेज होता है। अब देखते हैं, टच करते ही खुल जा रहा है। बहुत ही फास्ट है फिंगरप्रिंट स्कैनर इसका। और फिंगरप्रिंट सेंसर का उपयोग ऐप लॉक और प्राइवेट सेव के लिए भी कर सकते हैं। अब देखते हैं साउंड टेस्ट। और आगे देखने वाले कुछ इमेज सैंपल और कुछ वीडियो सैंपल। फर्स्ट लुक में तो अच्छे लग रहे हैं, आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये वीडियो शूटिंग Realme X7 के बैक कैमरा से हो रही है और ये इसका आवाज़ इसकी इंटरनल माइक से ही रिकॉर्ड हो रहा है। और आवाज़ और वीडियो की क्वालिटी कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ये वीडियो शूट हो रहा है Realme X7 के फ्रंट कैमरा से और इसका ऑडियो भी इसकी इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो आवाज़ कैसी आ रही है ये भी बता देना कमेंट सेक्शन में।